हेलो फ्रेंड्स, 15 अगस्त की शुभकामनाएं। आज का टॉपिक है हम जो कीबोर्ड यूज करते हैं। देखो, वो कीबोर्ड साउंड होता है मगर कई कीबोर्ड में गलती से साउंड नहीं होता है। वो कैसे साउंड ऑन करेंगे, कीबोर्ड जो टैप करते हैं साउंड आता है, इसको कैसे ऑन करेंगे इसके बारे में बोलेंगे। ठीक है, आपको क्या करना है, अगर टाइप करना है मैसेज भी दे सकते हो, व्हाट्सएप में मैसेज दे सकते हो। मैं व्हाट्सएप ओपन कर लेता हूँ। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद फिर क्या करना है, आप इधर देखो मैसेज के लिए क्लिक कर देना है। ये जो बोल रहा हूँ गूगल का जो जी बोर्ड है ना, जी बोर्ड की जो कीबोर्ड है इसके बारे में बोल रहा हूँ। अच्छा, गूगल जी बोर्ड में क्या करना है, पहले जो सेटिंग है, सेटिंग देखो इधर, आप इधर देखो सेटिंग है, सेटिंग आ जाएगा क्लिक करने पे। और एक बार जो नीचे कॉमा है इसको थोड़ा लॉन्ग प्रेस करेंगे तो कीबोर्ड आ जाएगा। देखो कीबोर्ड आ गया, ऐसे करके ला सकते हैं। कीबोर्ड आने के बाद फिर क्या करना है, आपको प्रेफरेंस जिधर लिखा है उसके ऊपर आप क्लिक कर देना है। देखो क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद फिर आ जाता है, नीचे स्क्रॉल करके आ जाओ, साउंड ऑन की प्रेस। जब आप की प्रेस करेंगे तो साउंड आ जाएगा, टक टक साउंड जैसे आएगा, ऐसे है। देखो मैं अभी आपको टाइप करके दिखाता हूँ। अभी देखो साउंड नहीं है, जो भी प्रेस करता हूँ वो साउंड नहीं आता है। अभी देखो साउंड कैसे आएगा। देखो प्रेफरेंस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद फिर देखो साउंड ऑन की प्रेस लिखा है। सेटिंग में प्रेफरेंस पे जाएंगे, इसके बाद साउंड ऑन की प्रेस, इसको ऑन कर देंगे। ऑन करने के बाद वॉल्यूम ऑन की प्रेस, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये देखो वॉल्यूम हमारा 0 है, हम अभी बढ़ा देंगे 100 कर देंगे। 100 करने के बाद इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद जो हिपैटिक फीडबैक ऑन की प्रेस, इसको भी ऑन कर सकते हो, ऑन कर दो। इसके बाद बैक आ जाओ। बैक आने के बाद फिर मैंने टाइप करता हूँ, देखो कैसे साउंड आएगा। देखा कैसे साउंड आया। जब भी टाइप करेंगे टक टक एक साउंड आएगा। ऐसे ही आप साउंड ऑन कर सकते हैं। ये क्या होता है, कोई भी गलती से उसको बंद कर देता है, इसकी वजह से आपका साउंड नहीं आता है। नहीं तो जानबूझकर जो जानता है साउंड ऑफ करता है। कई बंदे गलती से देखते देखते वो ऑफ हो जाता है। ऐसे आप ऑन करेंगे साउंड कीबोर्ड में। थैंक यू, इतना बोल के मैं वीडियो रखता हूँ। आशा करता हूँ वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक दे दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू।